नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल ट्यूटोरियल प्लस में। दोस्तों, बिहार एसएससी पीटी का एग्जाम 8, 9 और 10 दिसंबर को हो चुका है। पेपर वायरल होने के कारण आप लोगों में कंफ्यूजन होगा कि पेपर कैंसिल होगा या फिर मेंस का एग्जाम होगा। तो दोस्तों, मैं आपको यह बता दूं कि पेपर कैंसिल होने की संभावना बहुत ही कम है, तो आप पेपर कैंसिल होने का वेट ना करें और मेंस की तैयारी में लग जाएं। और इस वीडियो में हम जानेंगे बिहार एसएससी इंटर लेवल एग्जाम के किस पोस्ट के लिए आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा और कौन से पोस्ट के लिए आपको टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा। और इसके अलावा कितने ऐसे पोस्ट हैं जिनमें न तो आपको फिजिकल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, केवल मेंस एग्जाम के आधार पर ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो हमारे साथ बने रहिए और इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल के घंटे को भी दबा दें ताकि आपको हमारी सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, आपने जो एग्ज़ाम दिया था पहले उसकी बात कर लेते हैं। तो बीएसएससी ने जो 6 पालियों में पेपर लिया था उनमें कुछ पेपर के लीक और वायरल होने की बात सामने आई। पहले तो आयोग ने इस बात से इनकार किया कि कोई पेपर लीक और वायरल हुआ है, और फिर अगले ही दिन एक विज्ञापन जारी कर दिया गया और सभी उम्मीदवारों से सबूत देने को कहा गया और ये बोला गया है कि अगर पेपर लीक का कोई प्रमाण नहीं मिलता तो पेपर कैंसिल नहीं होगी। तो आयोग ने ये विज्ञापन सिर्फ सभी उम्मीदवारों को शांत कर कि परीक्षा पूरी होने के बाद कोई हंगामा ना हो और डराने के लिए निकाला है। जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें लिखा गया है संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया पर प्रकाशित सूचना की यदि कोई जानकारी उपलब्ध है तो अपने पूरा पता यथा नाम, पत्राचार का पता, रोल नंबर एवं मोबाइल नंबर अंकित करते हुए इस अंडरटेकिंग के साथ आवेदन पत्र आयोग को स्पीड पोस्ट, रजिस्टर्ड पोस्ट के माध्यम से उपलब्ध कराना सुनिश्चित किया जाए। और यहाँ पर देखिए, संबंधित अभ्यर्थी अंडरटेकिंग में स्पष्ट रूप से उल्लेख करे कि प्रकाशित सूचना सही एवं पूर्ण है। सूचना के गलत पाए जाने पर उनके विरुद्ध आवश्यक कानूनी कार्रवाई करने के लिए आयोग स्वतंत्र होगा। तो ये धमकी नहीं तो क्या है। एक तरफ आयोग अभ्यर्थियों से सबूत मांग रहे हैं, जो कि आयोग और पुलिस का काम है सबूत इकट्ठा करना। कोई अभ्यर्थी कोई सबूत लेके जाता भी है, उसमें तो पहले ही लिख दिया गया है कि अगर गलत होगा तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो कोई क्या सबूत लेके जाएगा। आयोग की मंशा साफ है कि एग्जाम कैंसिल नहीं होगा, सिर्फ ये दिखाने के लिए ये विज्ञापन जारी किया गया है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं आज की हमारी वीडियो की। तो यहाँ आप बिहार कर्मचारी चयन आयोग का जो 2014 में नोटिफिकेशन आया था उसको आप देख रहे हैं। यहाँ दिया गया है प्रतियोगिता परीक्षा 2 चरणों में आयोजित की जाएगी। प्रथम चरण प्रारंभिक परीक्षा का तथा द्वितीय चरण मुख्य परीक्षा का होगा। इसके बाद यह प्रतियोगिता परीक्षा 2 श्रेणी के पदों के लिए आयोजित की जाएगी। श्रेणी ए के पदों पर नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा के अतिरिक्त शारीरिक क्षमता जांच भी होगी, मतलब आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा श्रेणी ए में। श्रेणी बी के पदों पर नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा आयोजित की जाएगी तथा जिन पदों के लिए व्यवहारिक परीक्षा निर्धारित है उन पदों के लिए लिखित परीक्षा के अतिरिक्त अलग से नियमानुसार व्यवहारिक परीक्षा भी आयोजित की जाएगी। श्रेणी पी के पदों के लिए शारीरिक क्षमता जांच की आवश्यकता नहीं होगी। श्रेणी ए के पद देखते हैं। तो श्रेणी ए शारीरिक क्षमता जांच वाले पद, तो पहला पद है वो है वनरक्षी का। तो वनरक्षी में केवल इंटर मांगा गया है, तो आपको केवल मेंस का एग्जाम देकर फिजिकल टेस्ट दे सकते हैं। दूसरा पद है आशु सहायक अवर निरीक्षक, जिसमें इंटर के साथ शॉर्ट हैंड और हिंदी और इंग्लिश में टाइपिंग मांगी गई है और इसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। तीसरे पद में टंकक सहायक अवर निरीक्षक में इंटर के साथ आपको हिंदी और अंग्रेजी में टंकन करना होगा, यानी कि टाइपिंग करनी होगी। और अधिनायक अनुदेशक में बस आपको मेंस का एग्जाम देना होगा और उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। तो फिजिकल टेस्ट में क्या लिया जाएगा देख लेते हैं। वनरक्षी के लिए
जनरल और ओबीसी का वो 165 है और एससी और एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर है। सभी पुरुषों को 4 घंटे में 25 किलोमीटर पैदल चलना होगा और एससी एसटी महिला के लिए जो ऊंचाई मांगी गई है वो 155 है। जनरल और ओबीसी की महिलाओं के लिए ऊंचाई 160 सेंटीमीटर मांगी गई है और सभी महिलाओं को 4 घंटा में 14 किलोमीटर चलना होगा। वनरक्षी के अलावा दूसरे पदों में जनरल और ओबीसी के पुरुष हैं, उनकी ऊंचाई 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए और उनके लिए लंबी कूद 12 फीट है, ऊंची कूद 4 फीट है और गोला फेंक न्यूनतम 16 फीट रखा गया है और 6 मिनट में 1 मील की दौड़ पूरी करनी होगी। जबकि सभी वर्ग की महिलाओं के लिए जो न्यूनतम ऊंचाई है 155 सेंटीमीटर, लंबी कूद 9 फीट, ऊंची कूद 3 फीट और 12 पाउंड का गोला 10 फीट फेंकना होगा। इसके अलावा 6 मिनट में 1 किलोमीटर की दौड़ भी लगानी पड़ेगी। यदि आपने इन सब पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो आपका ये सब फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। अब आते हैं श्रेणी बी में। वैसे पद जिन पर नियुक्ति हेतु शारीरिक क्षमता जांच की आवश्यकता नहीं है। तो इसमें बहुत सारे पद हैं, लगभग 38 प्रकार के पोस्ट श्रेणी बी के लिए हैं और अधिकतर पोस्ट में टाइपिंग मांगा गया है। पहला पद आशु लिपिक का है, पर्यावरण एवं वन विभाग का, जिसमें इंटर के साथ आशु लेखन, टंकन और कंप्यूटर दक्षता ये चाहिए। उसके बाद सहायक उर्दू अनुवादक है, उसके लिए यहाँ पर उसकी योग्यता दी गई है। उसके बाद आशु टंकक, उसके बाद आशु लिपिक और जो 5वां नंबर का पोस्ट है वो है पंचायत सचिव का। पंचायती राज विभाग के अंतर्गत ये पंचायत सचिव का पोस्ट है, जिनमें योग्यता केवल इंटर मांगा गया है और साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं कंप्यूटर पर टंकन तथा एमएस ऑफिस का ज्ञान ये आपसे मांगा नहीं गया है। अगर आपके पास है तो अच्छा है और अगर नहीं है तो भी अच्छा है। 1136 जनरल वालों के लिए वैकेंसी यहाँ पे है। इस पोस्ट के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है 1136। इसके बाद के सभी पदों पर इंटर के अलावा कंप्यूटर संचालन या कंप्यूटर टंकन मांगा गया है। बुनाई अनुदेशक के लिए इंटर के साथ आईटीआई मांगा गया है। फिर निम्न वर्गीय लिपिक में हिंदी और इंग्लिश दोनों टाइपिंग का नॉलेज होना चाहिए। इसके बाद राजस्व कर्मचारी 11 नंबर पोस्ट, जो कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग का है और उसमें केवल इंटर मांगी गई है और इसी पोस्ट के लिए सबसे ज़्यादा फॉर्म अप्लाई किया गया है। जनरल वालों के लिए इसमें 1962 सीट हैं। तो अगर आपने राजस्व कर्मचारी में भरा है तो आपको केवल मेंस का एग्ज़ाम देना होगा, न ही आपका टाइपिंग और फिजिकल टेस्ट लिया जाएगा। इसके बाद 12 नंबर निम्नवर्गीय लिपिक का है, जिसमें कंप्यूटर संचालन एवं कंप्यूटर टंकन मांगा गया है। निम्नवर्गीय लिपिक के सारे पद हैं, सभी पदों में कंप्यूटर संचालन और कंप्यूटर टंकन मांगा गया है। अंतिम में कनीय लेखा लिपिक जल संसाधन विभाग, इसमें केवल इंटर मांगा गया है, उसके अलावा कुछ और योग्यता नहीं मांगी गई है। तो यहाँ पर हमने 3 ऐसे पोस्ट देखे जिनमें कि आपको सिर्फ मेंस का एग्जाम देना होगा, उसके अलावा कुछ नहीं। 5वां नंबर पोस्ट था पंचायत सचिव का, इसमें सिर्फ इंटर मांगी गई है। उसके बाद 11वां नंबर राजस्व कर्मचारी, इसमें भी इंटर मांगा गया है और इसमें भी बहुत बड़ी संख्या में सीट हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं श्रेणी बी में टोटल वैकेंसी 12,140 है और श्रेणी ए में टोटल वैकेंसी 980 है, यानी कि टोटल वैकेंसी 13,000 से ज़्यादा है। और प्रारंभिक परीक्षा के माध्यम से कुल उपलब्ध रिक्तियों के लगभग 5 गुना संख्या के बराबर अभ्यर्थियों का चयन मुख्य परीक्षा हेतु किया जाएगा। मुख्य परीक्षा हेतु अलग से विज्ञापन प्रकाशित किया जाएगा, यानी कि 70,000 तक बच्चे मेंस के लिए क्वालिफाई करेंगे। तो 21 तारीख तक यानी कि कल तक सबूत मांगा गया है।
यदि उसमें सब ठीक रहा तो फरवरी तक आपका जो पीटी का रिजल्ट है आ जाएगा और उसके 1 महीने बाद मेंस ले लिया जाएगा। अगर आपके मार्क्स हमने जो कट ऑफ निकाला है उससे कम भी आ रहे हैं तो आप अपनी तैयारी में लगे। इसमें नॉर्मलाइजेशन होगा और नॉर्मलाइजेशन में कम नंबर वाले का भी चांस रहता है। नंबर कम भी है तो आप मेंस की तैयारी में लग जाएं। अगर इससे जुड़ी कोई भी न्यूज आती है तो वो आपको दिया जाएगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें। धन्यवाद।